वाले हमारे पास 22,000 रुपये की रेट से है। अच्छा ये माशाल्लाह, आपको पड़ेगा 22,000 में। जी। ये वाला देख ले इसके बाद। वाह माशाल्लाह यार, न्यू है यार बिल्कुल। ये फ्रिज आपको पड़ेगा 35,000 रुपये का। अच्छा व्यूअर्स, पहले 35,000 रुपये का। 35,000 ये तो ऑन है यार, जी। ये देखें। अच्छा ये चल रहा है भाई इस टाइम पे? ये ऑन चेकिंग के लिए रखा हुआ है। अच्छा चेकिंग के लिए। अच्छा इसकी कोई गारंटी? इसकी भी 2 महीने की वारंटी होती है। अच्छा, शॉप की 2 शॉप की महीने 2 की महीने वारंटी की। है। 12 के का फाइनल कितने का दे दोगे? फाइनली 30,000 रुपये तक दे सिर्फ देते हैं। 30,000? जी 30,000 रुपये। अच्छा ये कौन सी कंपनी का ये है? हायर कंपनी का है। ये हायर का है, ये भी चालू रखा हुआ है। चालू है जी। देख ले। बहुत बड़ी चीज़ माशाल्लाह है। यार, वाह बेहतरीन चीज़ है यार। ये फुल साइज है ये फुल साइज का है। माशाल्लाह जी। ऊपर हाँ, ये दिखा रहा हूँ, ये देखें ये हायर का जी। ये भी बहुत बड़ा Dell का फ्रिज है भाई। अच्छा ये भी बहुत बड़ा फ्रिज है। बहुत बड़ा फ्रिज है। ये अभी कंपनी की वारंटी बाकी है। 9 साल की वारंटी बाकी है। अच्छा 9 साल की? 9 साल की गारंटी में आ गया फ्रिज जी। हायर का आ गया भाई, 9 साल कंपनी उसकी तो वारंटी। कंडीशन ही कुछ और है यार। ये वाला देख ले इसके साथ आप। ये भी हायर कंपनी का है। सेम मॉडल है दोनों। अच्छा मॉडल साइज में और थोड़ा सा फर्क है, साइज का फर्क। साइज में। साइज में थोड़ा छोटा है। माशाल्लाह जी, इसकी कंडीशन देखें आप। इसकी भी आप अंदर की कंडीशन पहले ऊपर की देख लें, डीप फ्रीज़र की 3 खाने जी माशाल्लाह बिल्कुल साफ़ सुथरा फ्रिज, कहीं लगा हुआ नहीं है कहीं। ये देख ले कम यूज वाले भी है। अच्छा न्यू कंडीशन में भी जैसे आ जाते हैं, रफ हो जाते हैं थोड़े से, डैमेज पीस भी आ जाते हैं। अच्छा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल आर एंड डिस्कवर। मेरी अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़-ओ अमान में रखे और हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे। तो नाज़रीन आज मैं आपको लेके आया हूँ सदर आशू सेंटर, फर्स्ट फ्लोर। आने का रीज़न यूँ है कि आपको पता है कि गर्मियाँ जो है वो इस टाइम जो है वो अपने उरूज पे आ चुकी हैं और अक्सर लोग जो है वो फ्रिजों के हवाले से घूम रहे हैं कि भाई अच्छे सस्ते और म्यारी फ्रिज कहाँ से मिलेंगे। तो जनाब उसी के लिए आपको लेके आए हैं आशू सेंटर कि यहाँ आपको फ्रिज वो 50% डिस्काउंट पे मिल रहे हैं, बल्कि बाज़ फ्रिज 50% से भी ज़्यादा डिस्काउंट में मिल रहे हैं। वीडियो मुकम्मल देखें, इंशाल्लाह आपको मुकम्मल मालूमात मिल जाएगी। चैनल पे नए प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर किया करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग फ़ायदा हासिल कर सकें। बगैर वक्त ज़ाय किए चलते हैं वीडियो की तरफ। आपको मुकम्मल मालूमात, मुकम्मल एड्रेस और मुकम्मल इनका नंबर वीडियो में मिल जाएगा। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले हमारे व्यूअर्स को अपना नाम बता दें भाई। अली रजा। अच्छा अली भाई, ये कौन सी जगह है फ्रिजों की? ये आशू सेंटर रीगल चौक है, सदर मार्केट। अच्छा तो आपके पास किस कंडीशन के फ्रिज होते हैं भाई? अच्छी कंडीशन वाले कंपनी वारंटी वाले भी पड़े होते हैं। हर किस्म के फ्रिज वारंटी में भी पड़े हुए हैं फ्रिज आपकी आप? वारंटी में भी पड़े होते हैं। अच्छा बता दें कहाँ से शुरू कर रहे हैं? ये ऐसे शुरू कर ले। ये सबसे कम रेंज वाले हमारे पास 22,000 रुपये की रेट से है। अच्छा ये आपको पड़ेगा 22,000 में। जी। ये कितना क्यूबिक फीट होता है भाई? ये 10 क्यूबिक फीट का है। अच्छा 10 क्यूबिक फीट है 22,000 में। जी। नेशनल का है? जी गाबा नेशनल का। गावा नेशनल अच्छा ही है। गाबा नेशनल मतलब जापानी फ्रिज है भाई, जी जापान। इम्पोर्टेड फ्रिज है ये, ठीक है। अच्छा आगे बताएं जी। इसके बाद देखिए, इसके बाद वाह माशाल्लाह यार, न्यू है यार बिल्कुल। ये फ्रिज आपको पड़ेगा 35,000 रुपये का। व्यूअर्स पहले इसकी आप अंदर से कंडीशन देखें, 35,000। पहले कंडीशन चेक करें भाई माशाल्लाह, अंदर देखें। अच्छा इसकी कोई गारंटी वगैरह है? इसकी 2 महीने की शॉप की वारंटी देते हैं हम। अच्छा 2 महीने चेकिंग वारंटी देते हैं, लीकेज वगैरह की हर किस्म की हम वारंटी देते हैं। अच्छा आगे बताएं ये वाला। ये वाला देख लें, ये आपको पड़ेगा 38,000 रुपये का। 38,000। कौन है यार? ये देखिए। अच्छा ये चल रहा है भाई स्टैंड पे? लोन चेकिंग के लिए रखा हुआ है। अच्छा चेकिंग के लिए। अच्छा इसकी कोई गारंटी? इसकी भी 2 महीने की वारंटी होती है। अच्छा, शॉप की 2 शॉप की महीने 2 की महीने वारंटी की। होती है। ये डोलेंस क्या है माशाल्लाह से? ये डॉलेंस कंपनी का है, 12 क्यूबिक का है। 12 के का फाइनल कितने का दे दोगे? फाइनल ये 30,000 रुपये तक दे सिर्फ देते हैं। 30,000? जी 30,000 रुपये तक दे देते अच्छा और बताएं जी। हैं। ये वाले देख ले। पहले अंदर कंडीशन चेक करें। अच्छा ये कौन सी कंपनी का ये है? हायर कंपनी का है। ये हायर का है, ये भी चालू रखा हुआ है। चालू है जी। तो पहले ऊपर का देख ले भाई, ऊपर वाला खाने का माशाल्लाह साफ सुथरे फ्रिज है और कहीं लगा हुआ नहीं है। आप इसकी कंडीशन देखें जी, सबसे पहले साफ सुथरे देखें, चालू है, ऑन है। नीचे सब्जी वाला खाना, साइड के इसके अंडों वाले खाने देख लें आप, बेहतरीन है। अच्छा इस साइज का अगर बिल्कुल न्यू लें तो कितने का पड़ेगा? इस साइज का न्यू आपको कम से कम 90-95 हज़ार रुपये का। 90-95 का। और आप कितने का दे रहे हैं? ये मैं आपको दूंगा 38 का। 38 का। वाह भाई। ये 16 क्यूबिक फीट है भाई? ये 16 की फीट। अच्छा आगे बताएं जी। ये वाला देख ले। वाह बहुत बड़ी माशाल्लाह यार।
वाह बेहतरीन चीज है यार। ये फुल साइज है ये फुल साइज का है। माशाल्लाह जी। ऊपर डीप फ्रीजर को देखें जी, 3 खाने हैं इसके, बल्कि 4 खाने हैं भाई। 4 खाने और साफ सुथरा फ्रिज। इसकी लोकेशन आप देखें अंदर बाहर से भाई कहीं लगा हुआ नहीं है। सब्जी वाले खाने आप तमाम दोस्त देख सकते हैं और बिल्कुल कंडीशन न्यू है जी। तो अभी पूछते हैं जी इसका रेट। इसका क्या रेट है भाई? आपको पड़ेगा 65,000 रुपए का। 65,000 65,000 का। और इसकी कोई गारंटी वगैरह? इसकी भी 2 महीने की चेकिंग की वारंटी है। ये देखें जी, पेल का है ये, पेल वाला होगा ये। इसके बाद सर कौन सा है जी? ये वाला ब्लैक वाला देख ले। हाँ ये दिखा रहे। ये देखें जी, हायर का जी। ये भी बहुत भी बड़ा पेल का फ्रिज है भाई। अच्छा, ये भी बहुत बड़ा फ्रिज है। बहुत बड़ा फ्रिज है जी। और इसके भी आप खाने देखें, इसके साइड का खाने एक वाले देख ले। बिल्कुल न्यू जैसा है भाई ये। बिल्कुल न्यू, कहीं लगा हुआ नहीं है। अच्छा, ये कितने का पड़ेगा भाई? और पड़ेगा 48 का। 48 का जी। ये साइज क्या है इसका? ये 18 क्यूबिक का है, फुल साइज का है। 18 की। अच्छा, इसमें अगर बिल्कुल न्यू में ले लें तो क्या प्राइस है? ये आपको तकरीबन 1.5 लाख रुपए तक का मिलेगा। 1.5 लाख का। आप कितने का दे रहे हैं? ये मैं आपको दूंगा 48 का। 48 यानी 1 लाख रुपए तक तकरीबन डिस्काउंट होगा जी। ठीक है। इसकी कोई वारंटी वगैरह? इसकी भी 2 महीने की चेकिंग वारंटी। अच्छा, 2 महीने मतलब कंपनी की नहीं है फिलहाल। पड़ा हुआ है कंपनी वारंटी वाला। अच्छा, ये वाला हायर का, ये अभी कंपनी की वारंटी बाकी है। 9 साल की वारंटी बाकी है। अच्छा, 9 साल की 9 साल की गारंटी में आ गया फ्रिज जी। हायर का आ गया भाई। 9 साल कंपनी इसकी तो वारंटी। कंडीशन ही कुछ और है यार। ये देखें जी, ये देख ले, बिल्कुल क्लासिक मॉडल है, न्यू मॉडल का फ्रिज है। माशाल्लाह यार, बेहतरीन चीज है यार। नीचे वाले खाने भी चेक कर लें भाई आप। और इसकी कंडीशन देखें, अंदर से बिल्कुल शीशा है, शीशा साफ सुथरा है जी। ये अच्छा, देखें, ये क्या प्राइस है भाई? ये आपको पड़ेगा 85,000 रुपए का। 85,000। और अगर बिल्कुल न्यू में बात करें तो क्या रेट है इसका? न्यू में तकरीबन 1,15,000 रुपए का होगा। अच्छा साइज भी इसका तकरीबन फुल साइज है। अच्छा, आप 9 साल वारंटी में दे रहे 9 हैं? साल वारंटी है। ठीक हो गया जी। इसके साथ आगे बताएं भाई। एक मिनट यार, उधर आना था। ये अच्छा देख ले इसके साथ आप। ये भी हायर कंपनी का है, सेम मॉडल है दोनों। अच्छा, मॉडल साइज में और थोड़ा सा फर्क है, साइज छोटे का फर्क। साइज में। साइज में थोड़ा छोटा है। वो 18 क्यूबिक का है। अच्छा, कंडीशन भी देख ले आप, साफ सुथरी कंडीशन है, बिल्कुल ओरिजिनल हालत में। साइज वगैरह सब कुछ ओरिजिनल है। 9 साल की गारंटी पे ये भी। अच्छा, ये भी 9 साल गारंटी में? ये भी 9 साल की गारंटी पे। ठीक हो गया भाई। और ये क्या प्राइस है भाई ये इसके? आपको पड़ेगा 75,000 रुपए का। 75,000। और बिल्कुल न्यू और डब्बा पे कितने का है? न्यू भी आपको तकरीबन ये भी पड़ेगा 1.5 लाख रुपए से ऊपर का ही पड़ेगा। लाख से ऊपर का। ठीक है। अच्छा, ये वाला बताएं भाई। ये पेल की कंपनी का है। ठीक है। एल का है माशाल्लाह जी। इसकी भी कंडीशन देखें आप। इसकी भी आप अंदर की कंडीशन पहले ऊपर की देख लें, डीप फ्रीजर की। 3 खाने जी माशाल्लाह, बिल्कुल साफ सुथरा फ्रिज, कहीं लगा हुआ नहीं है, कहीं रिपेयर नहीं है। ओरिजिनल कंप्रेसर की गारंटी है। चेंबर भी ओरिजिनल है, टांगा मैजिक की भी 2 SCC गारंटी देते हैं। अच्छा, कंप्रेसर की गारंटी रखते हैं। कितने साल की उसकी गारंटी? 2 महीने की गारंटी देते हैं। 2 महीने दुकान की वारंटी। अच्छा, दुकान की। बाकी हमारे पास कंपनी वारंटी नहीं। अच्छा, ये कितना इसका मांग रहे हैं और क्या क्यूबिक फिट है ये? ये आपको पड़ेगा 38 का, 16 क्यूबिक फीट का। अच्छा, 38 16 क्यूबिक फिट। ठीक हो गया। अच्छा अच्छा जी जी। इसके अलावा हमारे पास एक डिस्पेंसर भी पड़े होते हैं, लेकिन कम यूज वाली भी है। अच्छा, न्यू कंडीशन में भी जैसे आ जाते हैं, रफ हो जाते हैं थोड़े से, डैमेज पीस भी आ जाता है। अच्छा, ये सर ये पहले वाला जो ब्लैक कलर में, ये कितने का पड़ ये जाएगा? आपको पड़ेगा 18,000। 18,000। ये कम यूज हुआ हुआ है। ठीक है। इनकी कोई गारंटी या वारंटी देते हैं कुछ? इसकी हम 1 हफ्ते की चेकिंग वारंटी देते हैं। बाकी कंपनी गारंटी वाले आते हैं तो उसकी तो अपनी वारंटी होती है। अच्छा, कंपनी और ये दूसरे नंबर पे? की। ये आपको पड़ेगा 16,000 रुपए का। अच्छा, और ये होमेज वाला भी 16,000 रुपए का पड़ेगा आपको। ठीक है। ये यूज में। ये भी यूज में है, ठीक है। और ये जो लास्ट original वाला का है? ये भी आपको पड़ेगा 18,000 रुपए का। 18,000। ये ओरिजिनल कंप्रेसर, ओरिजिनल गैस पे। अच्छा, इसकी कितनी गारंटी देते हैं आप? इसकी 1 हफ्ते की चेकिंग वारंटी होती है और बाकी जो कंपनी की वारंटी होती है वो आती है इसकी। ठीक है। क्या बताएं? अच्छा, दुकान का नंबर और एड्रेस एक दफा फिर कंफर्म कर दें आप। ये बाकी फिर इलेक्ट्रॉनिक शॉप नंबर 138 आशु सेंटर में। आशु सेंटर में किस जगह? फर्स्ट फ्लोर, ग्राउंड फ्लोर, कहाँ पर है? आशु सेंटर फर्स्ट फ्लोर, शॉप नंबर 138। 138। ठीक। नंबर नहीं है, आपने फोन करना 0336 15 80 361। और ये सुबह तकरीबन 11 बजे तक, 11 बजे खुल जाती है और रात को 11 बजे क्लोजिंग हो जाती है। बंद हो जाती है। और छुट्टी किस दिन करते हैं? इतवार के दिन छुट्टी होती है। इतवार को बंद होती है। ठीक है। चलें जी, बहुत शुक्रिया।